ये डमरू पत्थर का पता हो के जानकारी पूरा जानकारी नहीं है आपला हे मन अलग बजट देख सका तो कितना पतला रास्ता तो अपन मलती जाना है। बाबा ये मंदिर ला कतेक साल हो गए? 10-12 साल ऐसे का। आपला यहाँ बैठा कितना साल हो गया? हाँ 2-3 साल हुआ है ऐसे का। चलो ठीक है 2-3 साल हुआ है बोलते हैं यार। बैठे वहाँ दे बाबा मैं सटक जाऊँ ऊपर जती होती मंदिर से जाए हैं अति नीचे दादा इति का जाए इति शेर आते रे वहाँ दे हम पहाड़ के है नीचे उतरत हैं। दो 3 साल होवत का थे अपन ला बैठे वही जा में भैया है लूट खस उठाया कैसे लागते ऐसे का। वहाँ गुफा है थी माँ दंतेश्वरी गुफा वहाँ घुसा जाओ थे मैं घुसा जाऊँ सर देखो संगवारी कैती हाँ कति कति घुसरा था और भगवान की कृपा से माता की कृपा से माता रानी देख सकता संगवारी हो कहाँ कहाँ बसे कहाँ भगवान कन कन में भगवान होते कन कन में माता होते संगवारी हो। इसी प्रकार से देखो कहाँ कहाँ नहीं बैठे हमें है ना। अरे भाई मान आग बैठे हुए हैं नया बैठे वो हाँ उसने छुना है रे मंदिर ला कतेक साल हो गए बाबा की पूछे तो यही 10-12 साल हुआ है भाई मंदिर ला बहुत साल हो गए 10-12 साल हुआ का थे तब भाई मन अभी बैठे हुए हालत खराब हो गए घुमात ले लाइन से बैठे हैं। लगा रहे बांसुरी वाले हवा में चलना मस्त एक संग्रह बैठ के मनीष गाने वाला गाता है। बहुत दिन बाद मिले दोस्त एक 8 ठन गाना गा देते थे। जोर से बोले बलौद वाले बोल बम तैयार संगवारी हो। शेर गुफा जिहा शेर वे राथे का शेर यहाँ दे शेर के चिन्हा गौ वहाँ शेर के गोड़ के चिन्हा बरोबर लागत रही वहाँ लेकिन यहाँ शेर बैठे हवे और यहाँ रात बिकाल के शेर वे राथे काते रात कन शेर आथे का भाई तारा देख सकत हो कितना मस्त है। आगे पहाड़ हवे धुंधला धुंधला मस्त दिखत है पूरा कोहरा छा है पूरा कोहरा छा है भैया। तो हम धीरे धीरे आगे बढ़ा था अति तगड़ा घाम है अति संगवारी और पहाड़ हरे जो कि पूरा चट्टान अब भोमरा जरा थे ये कहा रे यार डबरा है अति का चिन्हा पा रहे भैया देख सकत हो। अति भाई मन है फोटो तो शूट चला थे अबे देख कदे डोंगा पत्थर रही सही मन पास अरे ये का है भीम पाव है भीम पाव
बदबू दे रहा है। आप मतलब भीम पाव दिखा था। ये हरे भीम पाव, ये भीम पाव जहाँ पानी भरे हुए भैया हो। ये दे 1 2 3 ये दे 4 ठोके भाई मन सब देखा आनंद लेवा थे। फोटो वोटो के नज़ारा तबाही। और धीरे धीरे मन आगे बढ़बो संगवारी को। आप मन देखाबो नज़ारा और आप मन एंजॉय करत हन। हमन हा संगवारी मन सन आप मन देखते हबो। तो चलो संगवारी चलथन हमन हा हमार वीडियो कंटिन्यू करथन। अवे हरे डोंगा पहाड़ हरे का यार, ये हरे का डोंगा पहाड़ पथरा पहाड़ है। ये पथरा है ये चूल्हा है चाचा। तो ये हरे चूल्हा भीम चूल्हा। और हमन पूरा जंगल के मजा लेवत हन। पहाड़ वहाड़ पूरा हमन धीरे धीरे जावत हवन। और डोंगा पहाड़ कदेर है मोला दिखे नहीं है। वही हरे तैसे लागते मोला ओदे हरे का ओदे हरे बे डोंगा पहाड़ काते ओदे नो हरे यार वहां दे वहां आगू वहां दे। ओए वेरी नाइस। तो अपन मतलब डोंगा पहाड़ दिखे नहीं है। चलो कोले लेवाना है। डोंगा पहाड़ हमें वहां पूजा सागर पूजा सागर। अरे भाई नीचे में पूरा पेड़ तबाही धुआं दिखा ना। बुर्री बारे हैं। बुर्री बांधने का प्लान इतना गर्मी में आराम से ज्यादा हो कतना समुद्र तल कतना होगा। मोबाइल गिर जाए ढूल जी सारा। चलो भाई कौन लेवा थे के फोटो वोटो खींचा फोटो शूट हो गए। अब बढ़ा था आगे। अब मोबाइल में चार्जिंग भी नहीं है भैया। अब मोर बैग है सर। बैग में है ना भाई। मोर बैग ला कौन धरे है? रेख राम धरे का देख तो इधर बुला के का बैग ला रे। अब आगे में हवे डोंगा पत्थर। ये दे चार्जिंग नहीं संगवारी का मोबाइल में। पहला चीता फरे नहीं फरे डोंगा पत्थर रास्ता है यार। डोंगा पत्थर न हरे अभी वो बचे छे मतलब सब भाई मन आगे बढ़ गए। भाई यार यो पिछुआ के जन चलो मजा सर बहुत मजा आते इधर के। नेचुरल ब्यूटी करके डालने लगी है। हाँ ऐसा कोई जगह नहीं है जो हमारे दोस्त हमारे संग जावे मजा नहीं आई है। नहीं हो नहीं सके मिल गए। हमारे खोजत रहे डोंगा पत्थर तो डोंगा पत्थर अपन मतलब मिल गए। अरे हरे भैया डोंगा पत्थर आगे में हवे। ये दे चलो जय श्री राम के राम जी लक्ष्मण सीता माता और केमत के मूर्ति बनाए गए हैं। और जगह हमें डोंगा पत्थर दे। अबे आओ ना रे आगे यार बाबा बैठे हुए हैं। भाई मन टीके का लगा मस्त है। देख जन छैया फंसता हुआ। जय श्री राम। क्या पता हो मुहूर्त के जानकारी पूरा जानकारी नहीं है आप के साल हो गए यहाँ पास बैठा? तो 3 साल हो गए। 3 साल हो गए इनसे का प्रगति पहले से मरे है। हाँ अब यहाँ के मंदिर के महाराज हाँ। चलो ठीक है तो चल
जानकारी नहीं है बोला ज्यादा। कदर बैठी ऐसे करके पूछो ना। कहो कहाँ है सर यहाँ घूमने के लिए, मतलब दर्शन के लिए यही लास्ट है रे सर? औ कहाँ है यहाँ? ये डमरू पत्थर वहाँ बास्ता का जी डमरू पत्थर बजा बजा के देखा भाई मन है नीचे लिखा है बस थे का भैया। लेजर की आवाज अलग है, मन अलग बजट ये बजाते का जी। हाँ आवाज चेंज, डमरू पत्थर आवाज चेंज, बलत बलत का डमरू तरह, मतलब डमरू तरह नहीं बजाते, पत्थर की आवाज अलग है। हाँ नहीं आए तो ये आप मला समझना है क्या? तो आ गए ना अपन मन के दर्शन वर्शन हो गए, मस्त दर्शन हुई से प्रसाद वसाद ले हैं। अरे जूता उतर पहना था भैया, जूता सैंडल जो भी है। अभी देखा बेंद्रा ला ऐसे पानी पिए, बेंद्रा है बोर में पानी पिए थे नल में। हटना जी पीना है पीना देख और पिया थोड़ी राइट। संगवारी आज के वीडियो यहीं तक एंड कर था ना, मिलता नेक्स्ट व्लॉग में। वीडियो कैसा लगी इसे कमेंट करके जरूर से बताऊँ, है ना। तो अभी जाना है अपन मल्ला जहाँ भालू रखे, भालू का ध्यान है, भालू का यहाँ थोड़ी ना वो कदेर भालू। हाँ भालू कौन सा मंदिर में आवे? भालू कौन सा मंदिर में? गुचापाली। हाँ तो अपन वहाँ मिलबो गुचापाली मंदिर में। तो आज के वीडियो यहीं तक एंड करते हैं, मिलबो वहाँ गुचापाली में। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। तो कुछ बोलना चाहता सर? कुछ नहीं भाई, भाई के भी फुल सपोर्ट करूँ आप मना बस। बहुत बहुत धन्यवाद सर। और भाई के भी यूट्यूब चैनल हवे, का नाम से दोस्त? लोकेश सूर्यवंशी ब्लॉग। लोकेश सूर्यवंशी ब्लॉग। आप मान भाई के वीडियो भी देखू और एक चैनल सब्सक्राइब कर दू संगवारी हो। तो मिलबो जय मैं बसाए रहूँ।